4 चिकन फिले, 1-1 टीस्पून नमक, काली मिर्च और अदरक लहसुन का पेस्ट और 2 टीस्पून कुटी हुई हरी मिर्च डालकर अच्छी तरह मैरिनेट करें। 1 टीस्पून ऑयल में मैरिनेटेड चिकन को 2-2 मिनट दोनों साइड फ्राई करें। हाफ कप पानी शामिल करें और पानी खुश्क होने तक हल्की आंच पे पकने दें। मिक्सिंग बोल में निकाल लें और 2 फोक की मदद से रेशे अलग कर लें। 3 उबले हुए मैश आलू, हाफ टीस्पून नमक और काली मिर्च, 1-1 टीस्पून भुना कुटा धनिया, सफेद जीरा और कुटी हुई लाल मिर्च, 1 दरमियानी चॉप्ड प्याज, 3-4 कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा प्याज और हैंडफुल हरा धनिया डालकर अच्छी तरह मिक्स करें और एक साइज के कबाब बना लें। 2 अंडे को हाफ टीस्पून काली मिर्च डालकर बीट कर लें और कबाब को इसमें डिप करें। 2 स्लाइस ब्रेड के फ्रेश ब्रेड क्रम्ब बना लें और कबाब को इससे कोट कर लें और गरम तेल में दोनों साइड डीप फ्राई कर लें और हमारा बहुत ही मजेदार चिकन आलू के कटलेट्स बिल्कुल तैयार।